गलतियां, गलतियां आ, हो जाती गलतियां हैं, हैं। आइए आए क्यों ना हम इसके बारे में भी समाज फरमाते इन तवज्जो से समाज फरमाएंगे तो उम्मीद करता हूँ आपके काफी सारे मसाइल हल हो जाएंगे इद्दत की तारीफ इद्दत का लुघवी माना तो शुमार यानी काउंट करना है और इसकी तारीफ डेफिनेशन ये है कि निकाह के, के, के खत्म होने के बाद औरत के लिए दूसरा निकाह ममनू होना और, और शरीयत की बयान करना मुद्दत तक इंतजार करना अच्छा ये भी याद रखिए हमारे यहाँ खीन समझती हैं कि इज्जत गुजारने के लिए अलग से करना पड़ेगा या ये हमारे इख्तियार में है तो तारीफ से ये बात वाजी हो गई कि इद्दत तो शरीयत की बयान करना मुद्दत का नाम है जो खुद गुजरेगी अलबत्ता औरत को इसमें कुछ अहकाम दिए गए हैं जिस, जिस पर, पर अमल करना औरत के लिए जरूरी है अगर इन अहकाम पर अमल औरत न करे तो गुनागार तो, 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 तो होगी मगर वो इद्दत ही में कहलाएगी और इद्दत के दिन मुकम्मल होने पर ही वो खास अहकाम जो है खत्म हो गए किस औरत के लिए इद्दत नहीं है सुन लीजिए अगर मर्द, मर्द औरत, औरत के दरमियान मिया बीवी वाले ताल्लुक कायम ही नहीं हुए और ना ही तो सही हुई तो यानी ऐसी तन्हाई में दोनों तो तो जमा तो नहीं हुए जिसमें ये कायम करना हकीकता मुमकिन था तो ऐसी औरत को अगर तलाक हो जाए तो इस पर कोई इद्दत नहीं

ऐमान वालो जब तुम मुसलमान औरतों से निकाह करो फिर इन्हें बगैर हाथ लगाए तलाक दे दो तो तुम्हारी, तो तुम्हारी वजह से इन पर कोई इद्दत नहीं जिसे शुमार करोलबत सही वो भी समा सुलबत ये है एक मकान में जमा हो और कोई चीज ताल्लुक कायम करने से रुकावट ना हो ये खलबत कायम करने ही के हुक्म में है, है। आ, ये भी समान फरमा लीजिए कि हो गई, गई। अगर, जे अगर जे कुर्बत तो ना हुई हो, हो तो भी इद्दध इद्दध वाजिब है।, है जो जानिया, जानिया है जानिया के लिए इद्दत नहीं अगर जे हामिला यानी हमल ठहर गया हो और ये निकाह भी कर सकती है मगर, मगर जिसके निकाह जिना से, से हमल है उसके सिवा दूसरे से निकाह करे तो, तो जब तक, तक बच्चा पैदा, पैदा, पैदा ना हो सोहबत तो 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 जायज तो नहीं इसी तरह हामिला की जो इज्जत है प्रेगनेंट जो औरत होती है उसकी जो इज्जत है वो भी समाज समा लीजिए हामिला की इज्जत वजह हमल यानी डिलीवरी का होना है चाहे इद्दत वफात की हो या तलाक, तलाक, तलाक की कुरान पाक में सूरह तलाक की आयत नंबर चार में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है वा उलातुल अहमाल अजलुहुन्न अन यदअन हमलहुन्न और हमल वालियों की इद्दत की मुद्दत ये है कि वो अपना हमल जान लें यानी और मौत या तलाक के अगर, अगर एक मिनट बाद भी, भी वजह हमल, हमल हो गया तो इद्दत खत्म हो गई और अगर हमल साकित डी एन सी हमल साकित हो गया तो हो और और अगर बच्चे के आजाद यानी बॉडी पार्ट्स बन चुके थे तो इद्दत खत्म हो गई और अगर आजा बनने से पहले, से पहले हमल, हमल साकिद हो गया तो, तो इज्जत खत्म नहीं होगी इसी तरह, इसी तरह, तरह तो तो वो, वो, वो जो हैज़ की इज्जत जो है वो भी समाज जिनको हैज आते हैं उनकी इद्दत तीन हैज है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 228 में Allah, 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 तुण। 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 और तलाक वाली औरतें अपनी वाली जानों, जानों को तीन हैज तक रोके रखें और जिनको हैज तो नहीं हैं। आता, हैं आता उनकी ऐसा यानी आ, औरत, औरत की उम्र पचपन साल हो जाने की वजह से हैज नहीं आता ऐसी औरत, औरत की इद्दत तीन महीने है तो बालिगा होने की वजह से हैज नहीं आता इसकी इद्दत भी तीन महीने है और उम्र के एतबार से लड़की बालिगा हुई और हैज शुरू नहीं हुआ तो, तो इसकी इद्दत भी, भी, भी तीन भी महीने, भी महीने है, है। सूरत तलाक की आयत नंबर चार में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता तो है वल्लाई यइसना मिनल महीद मिन निसाइकुम इन इरतबतुम वल्लाई यइसना मिनल महीद मिन और तुम्हारी औरतों, और, और, औरतों में जिन्हें हैज की उम्मीद ना रही अगर तुम्हें कुछ शक हो तो इनकी इद्दत तीन महीने है और इनकी जिने अभी हैज ना आया तो ये, तो ये जो है, जो है के बारे के में बारे कुछ बयान किया तलाक़ तलाक वग़ैरह की जो इद्दत होती है आइए इंशाल्लाह मैं अगली किस्त में आपको वफ़ात की इद्दत के बारे में कुछ बयान करने की कोशिश करूँगा उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा अल्लाह पाक से दुआ है जो सुना सुनाया याद रख कर दूसरों तक भी पहुँचाने की तौफीक अता फ़रमाए आमीन बिजा वसल्लम